कुछ लोग सोते वक्त खर्राटे क्यों लेते हैं? क्या यह बीमारी आपको भी है? तो देखो, जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारे मुंह और नाक के रास्ते गले तक जाती है, फिर विंड पाइप से होकर सीने तक जाती है। और होता क्या है, जब हम जगे होते हैं तो शरीर की हर मसल अच्छे से काम करती है, लेकिन हम जब सोते हैं तो हमारी मसल काम करना बंद कर देते हैं। मतलब गले की भी मसल काम करना बंद कर देती है। इसकी वजह से जहाँ से हवा जाती है वहाँ की भी जगह पतली हो जाएगी, और जब हवा अंदर आएगी तो यहाँ पर प्रेशर बनाएगी। प्रेशर की वजह से यहाँ की मसल वाइब्रेट होने लगेगी और फिर खर्राटे चालू।